नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो रिश्वास सिरप का रिव्यू। रिश्वास सिरप बहुत फेमस है दोस्तों। ये फेमस कफ सिरप है। ये डॉक्टर रेड्डीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये सूखी खांसी, नाक से पानी आना, छींक आना, आँखों से पानी आना के इलाज की बेहतरीन दवा है। इसे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना कर दे। अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। रिश्वास 100 ml की प्लास्टिक बोतल में आता है। लेबलिंग सिंपल सी है मगर 100% इफिकेसी है। ये नाम मुझे बहुत पसंद आया, कैची है, याद रखने में आसान है। ये कैप पे लोगो देखिए, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल रिश्वास सिरप खरीदा है। ये बहुत ही सस्ता है, इसकी कीमत सिर्फ 75 रुपीज़। जानते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाले नए वीडियो को नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। देखते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, इसमें है लिवोड्रोप्राजिन 30 मिलीग्राम और क्लोरफेनेरामिन मैलेट। लिवोड्रोपापिजिन बेस्ट कफ सप्रेसेंट है। यह पेरिफेरल एंटीटसिव है। सीपीएम एंटी एलर्जिक है। रनी नोज, वाटर आइज, स्नीजिंग का सही और अचूक इलाज करता है। ये ड्राई कफ के इलाज की सबसे सेफ और इफेक्टिव सिरप है। इससे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। मार्केट में बहुत सारे कफ सिरप है जिससे कर्ब्स, डिप्रेशन, ड्राउजीनेस जैसे साइड इफेक्ट्स होते हैं, मगर इस सिरप से कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। यह नॉन ड्राउजी फार्मूला है। यह अफर्ड एंटीटेसिव नहीं है। ये सिरप खाली पेट ना ले, मात्रा है 1 मिलीग्राम पर केजी, दिन में से 3 बार। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। अगर आपको वीडियो थोड़ा बहुत पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।